जेल में हैं। पास एजेंडा क्या है एजेंडा जिसपे आप इलेक्शन में इनको एजेंडा बड़ा स्पष्ट है। जिन्होंने नौकरियां बेच दी, जिन्होंने बेरोजगार लोगों का गला घोंट दिया, जिन्होंने मेरिट का गला घोंट दिया, जिनकी वजह से आज 225 लोग वो लोग जेल में हैं जो पुलिस के सिपाही बनना चाहते थे, जिन लोगों ने पर्चे बेचे 6-6 लाख रुपए के पुलिस के पर्चे, सीबीआई इंक्वायरी ऑर्डर करके सीबीआई को आने नहीं दिया। ये लेटर दिखा सकते हैं कौन सा लेटर सीबीआई को लिखा था जो सीएम ने कहा कि मैंने सीबीआई को ऑर्डर कर दिया। जो इन्होंने पटवारियों की भर्ती में बेईमानी की, जो इन्होंने पंप ऑपरेटरों की भर्ती 4-4 लाख रुपए में की और 6 एफआईआर दर्ज हो गई। हर कमरों में, बंद कमरों में लोगों को बिठा के पर्चे करवा दिए गए। मुख्यमंत्री कार्यालय के लोगों को जो है अलग से जो है कमरों में बिठा के नौकरियां दिलवा दी गई। ये इतना बड़ा तो चौटाला ने भी नहीं किया था जो 10 साल लगा के आया जेल में, जो इन्होंने किया है।